हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर व्लॉग। आज हमारा डे 3 है हुंजा में और ये हमारा होटल है जिधर हम ठहरे हुए हैं, ये वाला। और ये सनी भाई हैं आज फुल प्रोटोकॉल में। ऐसी बात है, अब ठंड इतनी आगे होनी है अभी भी तो। और अभी हम जा रहे हैं चाइना बॉर्डर खुंजराब वाली साइड पे और उधर बहुत ज़्यादा ठंड है। गाड़ी हमारी बिल्कुल रेडी है, भाई भी हमारे बिल्कुल रेडी हैं और दुल्ला भी हमारा बिल्कुल रेडी है। बस अभी थोड़ी देर में निकलेंगे। अताबाद लेक हम आए हैं जी, अभी सलीम साथ है, सारे साथ हैं। तो अभी आपको अताबाद लेक चेक कराते हैं। इधर हम करेंगे, क्या करेंगे, जेट स्की करेंगे, कश्ती, सर कश्ती, जेट स्की करेंगे, साथ एयरपोर्ट पे झूठे लेंगे, झूठे माटे करेंगे। तू ही मेरी है सारी ज़मीन, चाहे कहीं से चलूं, तुझ पे ही आके रुकूं, तेरे सिवा मैं जाऊं कहाँ, कोई भी राह चुनूं, तुझ पे ही आके अभी जाएंगे जी जेट स्की के लिए और जेट स्की के आपको दिखाते हैं सारे सीन। हम सब ने जैकेट पहनी हुई है, सनी को अपनी जान की कोई परवाह नहीं, इसने नहीं पहनी हुई है। तैरना आता है, इतना ठंडा फिश है, तू इतनी क्राउड फिश रह नहीं गई। अताबाद लेक जी, इधर हम अभी बोट राइडिंग हो रही है। सनी इधर अभी हम निकल रहे हैं, अताबाद लेक से निकल रहे हैं। अगला स्टॉप आपको दिखाते हैं, अभी हमें खुद भी नहीं पता अगला स्टॉप कौन सा होगा। सर अगला स्टॉप कोई आइडिया किधर जाना है हमने? खुंजराब पास। खुंजराब पास अगला स्टॉप खुंजराब पास होगा। नहीं, पशु कौन? यस, पशु कौन सा होगा जी अगला स्टॉप? पहले तोड़ दी गल बस च रही ना हुण मेरे बिना डट खोले कुड़िए। ड्राइवर भी है नहीं हमारे आज। फुल व्यू कराकरम हाईवे पे सामने हमारे पास कौन चल रही हैं
और ये चेक करें कितना शानदार व्यू आ रहा है माशाल्लाह। आप पहुंचने वाले हैं जी बस थोड़ी देर में इंशाल्लाह पंजाब होंगे और आपको दिखाएंगे। अभी हम रास्ते में हैं। सवेरा मेरे तन भर से कचरा अंधेरा तेरी चलती हुआ सजरा सवेरा मेरे तन भर से कचरा अंधेरा तेरी चलती हुआ कतरा मिला जो तेरे दर पर से ओ मौला अभी हम आ गए हैं खुंजराब पास पे चाइना बॉर्डर पे और अल्लाह की कुदरत है कि माशाल्लाह ये बहुत ही प्यारी जगह है। और ठंड माशाल्लाह इधर यार मे बी 1-2 होगा 1-2 चल रहा है। मेरा हाथ व्लॉग के लिए बाहर आया हुआ है और सुन हो रहा है। बहुत ही प्यारा व्यू है और माशाल्लाह मैं आपको दिखाता हूँ, बहुत ही प्यारी जगह है। आप सब ज़रूर आएँ, बहुत ही अच्छी जगह। आज हम जाएंगे जी वर्ल्ड हाईएस्ट एटीएम पे। आज हैं आपको भी दिखाते हैं। सर वर्ल्ड हाईएस्ट एटीएम दिस इज टेम्पररी ऑफलाइन फिटे मुंह वर्ल्ड हाईएस्ट एटीएम के लोक दिलाने थे। हाँ जी चेक करें आप, इन्होंने इधर ही बैरियर लगा दिए हुए, आगे जाने ही नहीं दे रहे। और नहीं मतलब मैंने अपनी फोर्स से रिक्वेस्ट किया, बहुत रिक्वेस्ट की लेकिन आगे जाने दे लेकिन नहीं जाने दे रहे। लेकिन मैंने एक टिकटॉक पे वीडियो देखी थी, तगड़ी फरमाइश ये चली वैसे थी ना टिकटॉकर वो आगे जाने दे रहे थे। ये सारा मामला टिकटॉक पे ये लेवल की ठंड है यहाँ पे। और हमारे से मैंने उठी पहनी है, नीचे शर्ट पहनी है, नीचे शर्ट पहनी है, मेरा तो और उल्टा मिल रहा है, इसने भी सब कुछ ही पहना हुआ है। और किसकी मेरी है समझ रहे हैं आप, समझ रहे हो, समझ रहे हो आप। इमरजेंसी हो गई है सनी के साथ। अच्छा भला वहां से रास्ता बना हुआ है लेकिन सनी को कीड़ा हो रहा है। जल्दी चल। बस जी फाइनली हम निकलने लगे यहाँ से। बहुत ज़्यादा ठंड है, खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा। और सांस का भी बहुत ज़्यादा मसला है मेरे साथ, बहुत ज़्यादा मसला हो रहा है सांस का। अब बस निकलेंगे। सर सांस का क्या सीन है यहाँ पे? सर बहुत बुरा हाल है, बहुत ज्यादा बुरा हाल है। हमारे वकील भाई हैं सर, सांस भी नहीं आ रहा और खांसी भी बहुत ज्यादा हो रही है। बहुत ज़्यादा काम खराब है। सांस आ रहा है यहाँ पर, तो बड़ी मुश्किल हो रही है। और यहाँ पे अल्लाह का शुक्र है काफी। भयानक आ रहा था। ओह माय गॉड, चलो चले आगे चलते हैं जी।
अस्सलाम बकरी रूम तो विजिट करवाया सर हैं कल हमारा चेंज है होटल तो हो गया लेकिन रूम हमारा चेंज है उन्होंने जस्ट स्पेशल करके दिया कल हमने उनके साथ कोऑपरेट किया था, आज इन्होंने हमारे साथ कोऑपरेट और किया और बहुत दोस्त प्यारा मिल गया room था दिया है। भाई का ज़रा फिर उसने ज़रा और ये चेक करें आप, इधर अभी अंधेरा है लेकिन जब सुबह होगी इधर बहुत लेवल का व्यू होगा इस साइड। अभी अंधेरा भी कुछ नहीं नजर आएगा। और आपको भी वॉशरूम विजिट कराते हैं, ये चेक करें। अभी जी बॉनफायर हो रहा है, साथ डांस हो रहा है, पूरा सनी पूरा क्लब डांसर बना हुआ है। में वापस आ चुके हैं। वापसी पे कोई इतने खास व्यूज़ थे नहीं क्योंकि लाइट ख़त्म हो गई थी, अंधेरा हो गया हुआ था, तो इसलिए अभी हम वापस आ गए हैं कपड़े वगैरह चेंज करके फ्रेश होके। एंडिंग रह गई थी रिकॉर्ड करने वाली, वो रिकॉर्ड कर रहे हैं। आई होप आपको ये व्लॉग्स पसंद आ रहे होंगे क्योंकि ये हमारा आखिरी व्लॉग है। वापसी का मैं कोई व्लॉग बनाऊंगा नहीं क्योंकि जो सब कुछ आते हुए था वही सब कुछ जाते हुए भी होगा, तो मैं आपको बोर नहीं करूँगा। तो आपको अगर ये व्लॉग्स पसंद आए होंगे तो आपने ज़रूर लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और इनके नीचे कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताना है कौन सी हमारी गलतियाँ, हम उसको आगे से नहीं करेंगे। थैंक यू जी, आपने हमें इतना प्यार दिया। ये व्लॉग्स देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। एक और बात करनी थी आपसे कि आपको ये व्लॉग्स देख के पता तो चल ही गया होगा कि मैं टूर के साथ आया हूँ, मैं अपनी कोई पर्सनल गाड़ी पे नहीं आया हुआ। अगर आप हमारा एक्सपीरियंस पता करना चाहते हैं कि हमारा टूर के साथ कैसा एक्सपीरियंस रहा, कौन से हमारे गुड एक्सपीरियंस थे, कौन से हमारे बैड एक्सपीरियंस थे, तो आप मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। मैं इसके लिए अलहदा से ज़रूर वीडियो बनाऊँगा जिसमें आपको पता चल जाएगा कि आपको टूर के साथ आना चाहिए या अपनी गाड़ी पर आना चाहिए। अल्लाह हाफिज़।